होगा। जो समय आज आप खराब कर रहे हैं ना, कल वही समय खून के आंसू रुला देगा। मकान ऊपर से नीचे की ओर नहीं बनता, बल्कि नीचे से ऊपर की ओर बनता है। जो इंसान बिना मेहनत किए रोटी खाता है ना, चोरी की रोटी खाता है। सभी बड़े सपनों का कत्ल करने वाला जो शब्द है वो है आलस। साथियों, कभी सोचा है कि इंसान नंगा ही क्यों पैदा होता है? इस एक बात को आज गहराई से सोचना कि पैदा होते वक्त किसी भी इंसान के तन पर वस्त्र नहीं होते। प्रकृति उसे कुछ नहीं देती, खाली हाथ भेजती है। होना तो ऐसा चाहिए था कि इधर बच्चा पैदा हुआ, उधर कुदरत ने आसमान से उसकी जरूरत की सभी चीजें टपका दी। गाड़ी भेज दी, मकान भेज दिए, ऐशो आराम की सभी चीजें भेज दी, खाने पीने की चीजें भेज दी कि ले भाई खा पी और ऐश कर। लेकिन कुदरत ऐसा कभी नहीं